स्कॉलियोसिस था, जिसकी वजह से नेक में और शोल्डर में पेन रहता था। और मेरे 2 सेशंस हुए अभी तक यहाँ पर और बहुत इम्प्रूवमेंट है। ठीक है, सो 90% रिलीफ इन 2 सेशंस। हाँ, नींद कैसी थी? नींद तो जबरदस्त नींद थी। पहले नींद प्रॉपर नहीं आती थी, इसके बाद चलेगी, अच्छी नींद आना शुरू हो गई। Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you.